क्या आपने कभी सोचा है ये मटक मटक कर चलने वाले कौवा कितने स्मार्ट होते हैं? अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हैं तो चैनल को लाइक कर दें और अगर बीएफ को प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। ये कौवा अपनी चोंच से अखरोट तो तोड़ नहीं सकते, लेकिन इनके पास जुगाड़ है। कौवा अखरोट को सड़क पर फेंकता है ताकि गाड़ी का टायर उस पर चढ़ जाए और अखरोट टूट जाए। लेकिन क्या ये खतरनाक नहीं? एक्सीडेंट का खतरा हर बार होता है, लेकिन चालाक कौवे ने इसका हल भी ढूंढ लिया है। ये जेब्रा क्रॉसिंग पर अखरोट फेंकते हैं, लाल बत्ती पर गाड़ियां रुकती हैं और ये आराम से जाकर टूटे हुए अखरोट का मजा ले लेते हैं। अगर आपको ये पहले पता था तो कमेंट में यस लिखे।